Assalamu alaikum to all my friend. How are you? I hope you are keeping all well. Alhamdulillah. मैं आज मेरे पास जो एक मॉडल आया है अभी मलीबू है 2013 मॉडल। इसके अंदर इंजन मिसफायर है। ठीक है, इंजन मिसफायर है। अभी इसको हम चेक करते हैं। ये देखो इंजन चेक लाइट भी अभी कंप्यूटर लगाते हैं कि क्या कोड आ रहा है। ठीक है, कस्टमर का कंप्लेंट ये है कि जब गाड़ी चलता है मैं चलाता हूँ तो इसके अंदर से वाइब्रेशन फील होता है। तो मैंने इसको अभी कंप्यूटर लगाता हूँ। कंप्यूटर लगा के इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूँ। ये मलीबू है। ठीक है, फॉल्ट स्कैन, ये भी एक फॉल्ट आ गया। अभी चेक करते हैं रिपोर्ट। इसके अंदर फॉल्ट आ गया बॉस, इंजन मिसफायर एंड इग्निशन कॉइल सर्किट 3। ठीक है, तो इंशाल्लाह मैं अभी देखता हूँ कहाँ पे फॉल्ट है। 1 2 3। इसको खोलो। तो अभी इसका सबसे पहले प्लग चेक करेंगे कहीं कहीं से वायर कोई अलूजमेंट तो नहीं है, कोई लूजनेस तो नहीं है। सम टाइम होते हैं कि पिन जो होती है, जो वायर लड़के लोग लगाते हैं ना, वो बस लगा देते हैं, उसको नहीं मालूम पीछे से पिन भी निकल आता है कि नहीं, पिन लूज हो जाता है सम टाइम। ठीक है, तो इंशाल्लाह भी पहले सबसे पहले इसको प्लग चेक करते हैं। प्लग का तो कोई इशू नहीं है। उसके बाद इंशाल्लाह निकालो। इस नंबर 3 का प्लग है। प्लग की कंडीशन तो ठीक है। तो इसको खोलो, इसके पिन चेक करो, फिर पकड़ो ग्रिप को। ये देखें, ये इसका जो पिन है वो पीछे से लूज है। ये मेरे ख्याल में ब्लू कलर की वायर है। ये अग्निशन का वायर है। ये इसका अग्निशन का वायर है। तो इसको मेरे ख्याल में अग्निशन नहीं मिल रहा था। इसको प्रॉपर फिक्स करो और उसके बाद इंशाल्लाह प्रॉपर फिक्स करने के बाद इसको बताते हैं, देखते हैं कि प्लग हम लोग वापस लगा रहे हैं। ठीक है, फॉल्ट हमें मिल गया। वो जो उसका पिन था ना, वो उसका लूज़ है, पिन सही लगा नहीं हुआ था। इंशाल्लाह अभी लगाने के बाद चेक करते हैं और बताते हैं। स्विच ऑन करो या स्विच ऑन कर गाड़ी स्टार्ट कर। इसका क्या बताता है, अगर हम लोग इसका जाएंगे इंटेलिजेंस में, इसका कोड आ रहा था इंजन मिसफायर डिटेक्टेड कॉइल इग्निशन कॉइल नंबर 3। ठीक है, हम इसका फॉल्ट कैसे देखा, DTC एनालिस्ट में जाके। ठीक है, इग्निशन कॉइल, इसके अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर और जो भी इसके फॉल्ट है ये आपके सामने है पूरा। लास्ट में पॉजिबल सोल्यूशन क्या है, पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल इग्निशन कॉइल फॉल्ट, रिपेयर द इग्निशन कॉइल रिलेटेड सर्किट। हमको इसका नंबर 3 वाला जो है ना, रिपेयर द इग्निशन कॉइल रिलेटेड सर्किट, हमें इसका प्रॉब्लम मिला है। अल्हम्दुलिल्लाह इसी यहाँ से हमने देखा है और इसको हमने ये अभी क्विक इरेज किया। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह रिलीज हो गया। अब हम इसका देखेंगे लाइव डाटा में, कंट्रोल यूनिट में जाएंगे। ठीक है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में जाएंगे, उसके बाद लाइव डाटा देखेंगे। इसका आएगा मिसफायर, देखेंगे मिसफायर यहाँ पे है। ये इसका जो है ये चेक करें मिसफायर। अल्हम्दुलिल्लाह अभी सिलेंडर नंबर 1 2 3 4 0 0 है। ओके, बस साइकिल्स ऑफ मिसफायर डाटा टोटल आ रहा है, उसका कोई इशू नहीं है। आरपीएम भी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी गाड़ी हमारा भी स्मूथ हो गया। ये मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह होटल का एक और भी है, ये अभी न्यू परचेज किया है 1700 रियाल का। और वैसे ऑनलाइन प्रोग्राम भी करता हूँ। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह।
नेक्स्ट जो भी कोई फॉल्ट आएगा देखिए इंजन चेक लाइट भी चलेगा, हम इंशाल्लाह आपको बताएंगे। थैंक यू सो मच।